Madam was discussing there are many quantities which require magnitude, tune, and direction, but they don't obey the law of vector addition. Okay, what is the law of vector addition mean? You know that what is the law of vector addition, that if you have a r vector, okay, what is the law of vector addition? क्या होता है, किसी को पता है? Yes, you are right. We may add vector by using the head and tail rule or a trigonometric method. Both method may be used. Okay, you are absolutely right. But actually, all vectors obey some associative properties of law of vector addition as well as the commutative properties. We know that. Okay, mean if you have a vector R, then that will be a plus b plus c. If you have a three vectors, if you are adding a, b, and c, and resultant is vector r, then it will obey associative property as well as commutative property. I mean, if you change the order, then that will be remain the a. There will be, it will not affect. I mean, if you write in this way, mean if you add a plus b first, if you add up two vectors first, then add a third vector, or you add a third vector and then second vector, or you add second plus third, okay, or you if you add in any way, mean a plus b or a plus c or c plus a plus b, if you add in any way, that will be not affect on the result. That is the law of vector addition. Okay, but as we have shown by you using the by doing the experiment, rotation the current, or there are many other quantities which don't obey the law of vector addition. Now the question is why it is important to obey this law, and how we can verify that this law will be always obeyed by the vectors. Yes, ये क्वेश्चन भी तो आता है ना, मतलब हमने क्लेम तो कर दिया, लेकिन बट फर्स्टली वी हैव टू प्रूव दैट दिस लॉ विल बी होल्ड. यस, परेशान हो गए सारे. अच्छा, तो सो फॉर एग्जांपल यू नो दैट बाय हेड एंड टेल रूल, हाउ वी प्रूव इट बाय हेड एंड टेल रूल, वी नो दैट इफ वी कैन ड्रॉ द कोरिस्पोंडिंग यस corresponding lines to represent the vector. Let's suppose if you have these a, b, and c vectors placed anywhere on the different places. Okay, and let's suppose that has origin 1, this is the origin of 2, this is origin of 3, they are placed randomly placed anywhere on the board. Okay, and these are the representing line of that vectors. Okay, by using the head and tail rule, we may add these vectors. How we may add these vectors? By, we know that by using the this a, b, and c, you may write in this way. Okay, the what is the rule of vector addition? The tail of second vector must be joined the head of first vector, and similarly you will dislocate again, rearrange these vectors. But now in the previous time O1, O2, O3 was origin. Now these are not origin.
this will be a different origin. That will be O prime, O2 prime, O3 prime. Prime is nothing. It means only that the position is changed. The origin is changed. And we know that under translational transformation, vector will not change. A vector will always remain a vector under a translational transformation, not rotation. Okay. So if we draw a parallel line which have equal magnitude and direction, okay, the vector will remain the A. Okay. So this vector will be remain the B, even its position has been changed. Okay. Got it? So what will be the result? The vector with joining the tail of first, tail with the tail of the first, and head with the head of last, that will be defined as a result. And that will be A plus B plus C. Yes? Now if we draw, as we have already stated, that if we change the location, if there is a translational transformation, this is the law of the translational transformation. If we apply the translational transformation, then this vector will be, if two vectors are equal in magnitude and direction, only if I replace the position of O3 with the O2 prime, this vector will be, yes? Kya hoga? C के पैरेलल है, मैग्नीट्यूड भी C के बराबर है, तो then this vector is, that will be the same, that will be a C, okay? And similarly, this vector will be B. Now, we have changed the order of the C, after A we have put in the C, and after C, we have put it the B. Okay, you can easily observe that even if we have changed the order, that is like this C and B. This was A, this was C, this was B. There is no change in a resultant. The R is the same. That is the R that is equal to A plus B. So it means the order is changing, the order is not affecting the, what is this? But A plus C plus B. I think I have not mentioned it. Okay, so I should write. A, iski zarurat nahi thi, rakhlaiye to. No, that is different. This result is different, that result is different, okay? What is the difference? This is actually adding ACB. That is not A plus C plus B. This is, what is this? A plus C plus B. Means C is second vector and B is the last vector, okay? So result will be A plus C plus B. Okay, that is different. Okay, now question is what is yes, you are right. Okay, फिर ये कैसे करेंगे? ऐसे ही? तो ये कैसे होगा? पहले दो वेक्टर ऐड होंगे. Yes, you are absolutely right. How we may act by using the head and tail rule? Same. If we this is the result. This, if I say this is R1 and this is A plus C, okay, and this is B. Now that is you may say that this is R1 equal to A plus C. This is B, this is resultant R, and that is A plus C
फर्स्टली वी एडिंग ए प्लस सी एंड देन वी आर एडिंग डी पी. दिस इज दी दिस रिजल्ट. हमने ये दूर ठीक है, समझ आ गई है? मुश्किल तो नहीं? अभी परेशान क्यों हो रहे हो? यस, दैट्स गुड क्वेश्चन. ओ वन एक्चुअली नाम लिखना है, ओ वन की जगह कुछ भी लिख सकते हो. एक्चुअली दैट पोजीशन इज डिफरेंट, दैट पोजीशन इज डिफरेंट. कोऑर्डिनेट आप भी सेम, बट अच्छा कोऑर्डिनेट भी डिफरेंट हो, उससे फर्क नहीं पड़ता. ठीक है, आप सिलेंड्रिकल में लें, स्फेरिकल में लें, वेक्टर में कोई चेंज नहीं आती. अंडर ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन आर अ कोऑर्डिनेट ट्रांसफॉर्मेशन, वेक्टर ए विल ऑलवेज रिमेन अ ए वेक्टर. ओके, यहां हमने क्या किया, यहां इसकी पोजीशन और थी, यहां और है. ठीक है, आपने मिसप्लेस किया ना, ये तो यहां पड़ा हुआ था, आपने डीलोकेट कर दिया. ओरिजिन ही तो चेंज हो गया ना, ओरिजिन ट्रांसफॉर्म हुआ ना, इसी वजह से ओ वन प्राइम इसलिए लगाया. इसे ओ सिक्स कह दो, मतलब दिस ओरिजिन इज हैज बीन चेंज्ड. हेड एंड टेल ओन में आप ओरिजिन ही चेंज करते हो, ओरिजिन चेंज होगा, ओरिजिन चेंज होने का मतलब ही ट्रांसलेशनल ट्रांसफॉर्मेशन है. ठीक है, क्लियर हो गया? यहां भी आपने क्या किया, यहां भी सी का ओरिजिन चेंज हो गया, पहले यहां था, अब यहां आपने सी का ओरिजिन यहां दे दिया. ओरिजिन चेंज करने से, फिर दोबारा समझ लो ये, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट. ओरिजिन चेंज करने से या ट्रांसलेशनल ट्रांसफॉर्मेशन करने से वेक्टर में कोई चेंज नहीं आती. ठीक है, ए वेक्टर विल रिमेन ऑलवेज अ सेम वेक्टर ए. ओके, द नेक्स्ट, ओके सो दैट विल बी नॉट अफेक्टेड. ओके ओके, इफ if this is result, if this is R, this is joining tail with the tail of B and head with the C, and this will be R2 and this will be equal to B plus C. Okay, got it? So now the situation is, this is A, E is in this way, and this was R2, that is B plus C. Actually now we have added first it, and we have taken A and then added the B plus C, so that means that will become under the brackets. Okay, small brackets. Okay, so this mean the result R will be equal, result is same, result is R. Okay, but now that is A plus B plus C. Yes, got it? नहीं नहीं ये तो मैंने रफली लिख दिया ना. अच्छा, इसमें क्या, इसमें ये देखो ना, ए पहले वेक्टर आ रहा है, इसमें ये आ रहा आर टू, आपने ऐड कर दिया. यानी एक्चुअली क्या है आपके पास, रिजल्टेंट क्या है, आर क्या है, ए प्लस आर टू. ठीक है, ए प्लस आर टू. इसकी बात कर रहे हो? ये क्यों था वही बताने लगा, एक मिनट सबर करो, अगर ना मिले तो फिर दोबारा पूछ लेना. ठीक है, आपका ये ए, पहले ए वेक्टर आया और इसमें ऐड किया R2, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, तो ये क्या आ जाएगा, ए प्लस बी, ये इसकी वैल्यू डाल दी क्योंकि ये ऐड हुआ है. अच्छा, इस केस में क्या किया आपने, इसकी बात कर रहे हो ना, इसमें आपने क्या किया था, रिजल्टेंट क्या था आपके पास, इसको भूल जाओ एक दफा. ठीक है, इसमें रिजल्टेंट क्या था, R1 प्लस B. ठीक है, मैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में सारी प्रॉपर्टीज को इकट्ठा कलेक्टिवली देख रहा हूं, जो भी रिजल्ट आ रहा है उसको लिख रहे हैं. ठीक है, रेंडमली. ठीक है, सो दैट्स,
यहाँ क्या आर वन किसके बराबर है, आर वन की हमने वैल्यू डाल दी क्योंकि आर वन पहले रिजल्ट निकला हुआ है, ठीक है, तो इसका मतलब है ये ब्रैकेट में आएगा। ए आर वन क्या है आपके पास, ए प्लस सी प्लस बी, हमने ये प्रॉपर्टी भी प्रूव कर दी और ये भी कर दी, ठीक है, क्लियर हो। चाहे आप ए प्लस सी को पहले कर लें या बी प्लस सी को कर लें, इससे फर्क नहीं पड़ता, रिजल्ट यही हम प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। हमने ये प्रॉपर्टी भी प्रूव कर दी, सबसे पहले ये की थी, क्लियर हो गया। अब रह गई एक प्रॉपर्टी, ओके, ए प्लस बी, यस वो रहेगी, ठीक है। अच्छा वो ए प्लस बी किस तरीके से, ग्रीन रंग तो नहीं करेगा ये, ऐसे ही है ना, ठीक है, और इसे हम आर थ्री कह देते हैं, ठीक है, दिस इज आर थ्री, और व्हाट इज आर थ्री, आर थ्री क्या है, ए प्लस बी एंड वी हैव एडेड दी सी, ओके, यस, एंड व्हाट इज द रिजल्ट, नाउ आर थ्री मीन आर इज आर थ्री प्लस सी एंड व्हाट इज आर थ्री, ए प्लस बी विल बिकम इन अ ब्रैकेट बिकॉज दैट वॉज रिजल्ट एंड देन सी, ओके, सो ऑल द प्रॉपर्टीज है मीन ऑल वेक्टर मस्ट ओबे दीज लॉज। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या है कि इफ यू चेंज द ऑर्डर रिजल्टेंट दैट मस्ट बी अ क्लोज अंडर रिजल्टेंट मस्ट बी रिमेन द सेम, मीन ऑर्डर चेंज करने वो चीजें तो चेंज होंगी, रिजल्टेंट का आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन रिजल्टेंट की डायरेक्शन, रिजल्टेंट का आप उसमें क्लोज प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं ना आपके पास, असल में इस बात से ये साबित हुआ, इट हैज प्रूव के दी डेफिनेशन ऑफ वेक्टर इज दैट इट रिक्वायर मैग्नीट्यूड यूनिट डायरेक्शन, ये नहीं है एक्चुअली, वो क्या है, वो नाइन प्रॉपर्टीज, आप देखो ना आपने वेक्टर्स को क्या चीजें देखी, आपने वेक्टर को सिर्फ ऐड करना सीखा, वेक्टर कैन नेवर बी मल्टीप्लाइड, ये आपने बाद में ध्यान में रखनी है, दैट्स व्हाई देयर इज नो प्रॉपर्टीज। आपने लीनियर वेक्टर स्पेस पढ़ी है, लीनियर वेक्टर स्पेस पढ़ी है, ठीक है, सेकंड सेमेस्टर में पढ़ी, ठीक है, हमें वो रिपीट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो इट्स मीन कि वेक्टर वो जो तमाम प्रॉपर्टीज उसमें क्या आप करते हो, उसमें क्या करते हैं, इट मस्ट बी अ क्लोजर अंडर एडिशन, क्या क्या है ये साफ कर दो, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ वेक्टर स्पेस आर इफ द कंडीशन टू बी अ वेक्टर, नंबर वन क्या है, मैं द मेन जो है वो क्या थी, इट मस्ट बी मेक अ अबेलियन ग्रुप अंडर एडिशन, ग्रुप अंडर, ओके, यस, सो इफ इट मस्ट मेक अ अबेलियन ग्रुप अंडर एडिशन, ओके, व्हाट इज द प्रॉपर्टी ऑफ द ग्रुप, यस, नंबर वन क्लोजर प्रॉपर्टी, हाँ अंडर एडिशन, ओके, क्लोजर का मीन इफ यू हैव अ वेक्टर वी वन, इफ वी वन वी टू वी थ्री वी एन एलिमेंट ऑफ वी देन देयर रिजल्टेंट विल बी
ऑल्सो एलिमेंट इसे रिजल्ट कह लो, ठीक है, रिजल्टेंट विल बी ऑल्सो एलिमेंट ऑफ वी, दैट मीन इफ वी एड दैट द रिजल्ट विल बी नो चेंज, सॉरी रिजल्ट विल बी चेंज बट दैट विल बी ऑल्सो द belong to the same kind. If you are taking the vector as a column matrix, then resultant will be also if that is the column matrix of the three rows, okay, then the resultant will be also the column matrix of the three rows, okay. The order will be not changed, the vector will be not changed. The second property was associative under addition, ठीक है, yes, I mean if you have a v alpha plus v beta v gamma, mean any alpha beta gamma, mean any 1 2 3, और अगर alpha beta gamma नहीं लिखना चाह रहे तो LMN लिख ले, मेरा ख्याल है ज्यादा लोग alpha beta gamma से परेशान होते हैं, हम उस वक्त यूज करेंगे जब LMN. Okay, and what is the third property? No, yes, yes. Third property is identity. There must exist a identity element. There must exist a unique identity element VE element of V, mean usi space ka wo element ho, in such a way that VE plus V, VL kar lo, yeah, VM, VM plus VE, that must be equal to V. That must come the same. Okay. The fourth, B inverse. Okay. Unique inverse to corresponding every V, mean this is only unique element, V is only unique element, but VM is not a unique, this is also unique but corresponding to each every band. Matlab if you have a V1, then you have a V1 inverse. If you have a V2, then you will have a V2 inverse. So they are only one, and they are that depend upon the number of the elements, and every element of the V will be have a corresponding inverse element. And may we change the order of this? Mean the last answer is no. Why? Order kyun nahi change ho sakta? नहीं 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 वो बात नहीं है, उनका तो कोई मसला नहीं है, इस उन दो का ऑर्डर नहीं चेंज हो सकता. इसकी वजह क्या है? क्योंकि वीएम की कोई डेफिनेशन नहीं है जब तक आप आइडेंटिटी एलिमेंट को डिफाइन नहीं कर सकते. आइडेंटिटी एलिमेंट में भी अ डिफरेंट, ओके, वाई ऑर्डर विल बी नॉट चेंज बिकॉज वीएम प्लस वीएम इनवर्स मस्ट बी वीई व्हाटएवर दैट इज डिफाइंड इन द third. So this definition depend upon the third. So firstly we know the third, then we may define the fourth. Okay. So that's why इसकी तो ये बातें ठीक है कि ये क्लोजर वैसे nonsense ही बात लगती है कि क्लोजर को आप बाद में करो, लेकिन इसका effect नहीं है इतना, but it is affected. Okay. Got it. So this will be equal to and what is this? Define in
3. It must be the same as defined in N3. You can't define a new element. Okay. And the what is the fifth property? Commutative. This is the properties of the group. And the if you have M plus Vn equal to Vn plus Vn. Okay. So that must obey these properties. So the what will be the second properties? These are the five sub properties of the abelian group. And what was the second? If you have a number, if K1, K2, K3, Kn are element of field, okay? The scalar multiplication, if you multiply a number with the, if you multiply K with Vm plus Vn, it will be KVm plus KVn, okay? Third, K1 plus K2, V will be K1V plus K2V. मैं जल्दी जल्दी इसलिए कह रहा हूँ कि आपने पढ़ा हुआ है, ठीक है? So, wait. इसका मतलब, लेकिन ये आपने तैयार जरूर करना है, ठीक है? इसका मतलब ये नहीं है कि So, what is the fourth property? K1, K2, V, K2, K1, V, and K1, K2, V, and what is the fifth one dot V is equal to V. And I know, okay, you have studied that there are different examples ke ye har properties ka har cheez ke liye proof hona zaruri nahi hai. So to be vectors, why these properties hold? Because we know that for vectors, the under translational transformation, and number one, it must be a closed under addition, as we have already prove with the examples. Okay, so when these properties will be hold, then that will be defined as a vector. Or jo cheez bhi ye vector ki in properties ko hold karega, that will be always, jo bhi ye vector space banayega ya vectors ki properties ko banayega, they will be remain the same under translational transformation. बड़ी कमाल की बात है, इससे कमाल की बात, कोई बड़ी मजे की एग्जांपल दो. ये मैं एग्जांपल लिख लो. फॉर एग्जांपल, दैट वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग एग्जांपल, मेरा ख्याल है आप लोगों के जेन भी कभी नहीं आया होगा. आपने कभी सोचा है कि डिफरेंशियल इक्वेशन का जो सलूशन है, आप जब निकालते हैं, अक्सर सॉल्व करते हैं ना, और बाद का नई सोल्यूशन आ रहा होता, इन इक्वेशन जो है वो होमोजीनियस नहीं होती, तो देन आप क्या उसमें प्रोसेस करते हो? नहीं, उसको ट्रांसलेशनल ट्रांसफॉर्मेशन लगाते हो, ठीक है, और उसे होमोजेनियस इक्वेशन बना लेते हो. करते हो ना डिफरेंशियल इक्वेशन के सोल्यूशन में, या नहीं करते आप लोग? करते हैं ना अक्सर. अगर कोई इक्वेशन नहीं सेटिस्फाई हो रही, नहीं बन रही, तो उसमें ट्रांसलेशनल ट्रांसफॉर्मेशन लगाते हो. अच्छा, इक्वेशन चेंज हो जाती है, अब रिजल्ट जो है, आंसर आता है उसी को, रिजल्ट को उसका रिजल्ट कह रहे हैं, जबकि इक्वेशन तो टोटली डिफरेंट हो गई ना. तो आप रिजल्ट को उसको क्यों कहते हो? वही रिजल्ट है उसका, क्यों नहीं पड़ता? नहीं, दिल ऐसे कह देने से तो कुछ नहीं होता ना, कि आप ये सोच लिया कि इफेक्ट नहीं होना चाहिए, तो नहीं होगा. आप ये बताओ कि क्यों नहीं पड़ता? द क्वेश्चन इज दैट व्हाई इट विल नॉट अफेक्ट. That's the answer. Actually, क्या है differential equations का, आपने linear algebra में course में पढ़ा होगा कि differential equation का जो solution है वो infinite properties को क्या करता है? Satisfy करता है. तो क्योंकि वो solution जो है, जो आपका analytic solutions जितने भी जो exist करते हैं, जो differentiable functions हैं, उनका solution infinite properties को satisfy करता है, तो वो क्या बनाएगा? वेक्टर स्पेस बनाएगा. और वेक्टर की प्रॉपर्टीज क्या है? ट्रांसलेशनल ट्रांसफॉर्मेशन वेक्टर चेंज नहीं होता. डिफरेंशियल इक्वेशन वेक्टर नहीं है, बल्कि उसका सोल्यूशन क्या होगा? वेक्टर होगा. वो वेक्टर स्पेस बनाएगा, और वेक्टर हर हालत में
अब अंडर ट्रांसलेशन ट्रांसमिशन वो सेम रहता है। यही वजह है कि डिफरेंशियल इक्वेशन को लिख ली क्वेश्चन, क्योंकि ये लिखना भी आपने, why the solution of differential equation will not change under translational transformation while the differential equation will be changed. क्या आंसर होगा? आंसर कौन बोलेगा? लिख लोगे खुद याद दोबारा लिखवाओ आंसर, बिकॉज आंसर analytic solution of differential equation makes a vector space and under translational transformation vectors don't change. Okay, under translational transformation vector don't change. That's why. Achha, from these 10 properties you have noted that we have apply only the condition on a vector, on addition. There is a no condition on a multiplication. Have you experienced that? Aapne ye cheez observe ki hai? Have you observed that? No, these are the field multiplication. Vectors nahi multiply ho rahe. There is no not single even single rule about the multiplication. Yes, aisa koi rule hai yahan ispe? Isme kahin bhi vector ki multiplication ke bare mein koi rule define nahi hai. Aisa hi hai. To isse ek baat kya sabit hui ki vector jo hai उसमें जो रूल्स डिफाइन है या वेक्टर में जो चीज ऑपरेशन डिफाइन है बाइनरी ऑपरेशन में वो कौन सा डिफाइन है? सिर्फ एडिशन, मल्टीप्लिकेशन नहीं है. ठीक है, सो वेक्टर कैन नेवर बी मल्टीप्लाइड. किसी भी वेक्टर को वेक्टर से मल्टीप्लाई नहीं किया जा सकता. मैं आगे वो उसका मुझे पता है आपके ज़हन में बहुत से क्वेश्चन आएंगे. आई नाउ के यू मे आस्क द क्वेश्चन लाइक व्हाट इज द स्केलर प्रोडक्ट, व्हाट इज द क्लास प्रोडक्ट. ओके, सो दैट इज इट. आई विल बी आंसर्ड. ओके, दैट इज इफ यू क्लोजली ऑब्जर्व द डॉट प्रोडक्ट ऑफ स्केलर प्रोडक्ट इज नॉट मल्टीप्लीकेशन. ओके, दैट इज नॉट मल्टीप्लीकेशन. दैट इज मल्टीप्लीकेशन मीन डू यू नो द वी स्केयर एग्जिस्ट आर नॉट? वी स्केयर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता? हाँ जी, एक विलासी है, विलासी का स्केयर निकाल सकते हो? आपके पास कोई मेथड है? हाँ, नहीं निकलता ना वेक्टर मल्टीप्लाई. वही मैं बात कर रहा हूँ. देखो, जो चीज मल्टीप्लाई होती है उसकी पावर आती है. क्या किसी वेक्टर की पावर ले सकते हो? हम सिर्फ उसकी मैग्नीट्यूड की पावर ले सकते हैं. तो दैट्स मीन जितनी भी मल्टीप्लीकेशन है वो उसकी मैग्नीट्यूड के बारे में, किसी भी वेक्टर की कोई पावर नहीं एग्जिस्ट करती. सो दैट्स गुड आंसर कि वेक्टर कैन नेवर बी मल्टीप्लाई, वो कैन नेवर टेक द पावर ऑफ द वेक्टर. ओके, सो यही वजह है कि अब मिसाल के तौर पर मैं एग्जाम्पल भी दे देता हूँ. नहीं, असल में पता क्या, देयर इज अ डिफरेंट थिंग. मेरा जान का ख्याल है पढ़ाया जाना किन मसाइल नहीं है, देयर आर मेनी डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम. नाइन टेंथ में एक तो यू आर नॉट अ मैथमेटिशियन. ठीक है, आप बचपन से मैथमेटिशियन बन के नहीं आते. तो मैथमेटिक्स कम्स, असल में फिजिक्स के साथ ये प्रॉब्लम है
आई हैव टू एडमिटेड दैट कि ना फिजिक्स के लिए, फिजिक्स को शुरू करने के लिए भी एक मैच्योर मैथमेटिशियन का होना या मैच्योर मैथमेटिक्स का होना बहुत जरूरी है। दैट्स व्हाई आप ना, आपने ये भी सुना होगा कि पहले आप समेशन की, पहले आप डेल्टा चेंज के हिसाब से वेलोसिटी निकालते थे, फिर डेरिवेटिव की फॉर्म, ये बार बार डेफिनेशन चेंज होती रही। उसके पीछे भी रीजन एक ही कि आप मैथमेटिकली मैथमेटिक्स बचपन से अपनी उधर से तो पदाइश से तो नहीं सीख किया है या इनहेरिटेंट तो नहीं है मैथमेटिक्स। अब क्या होता है, यू हैव टू वेट टू लर्न द फिजिक्स, और उसके लिए आपको बीएस का इंतजार करना पड़ेगा। फिजिक्स अगर पढ़ने का इंतजार करना शुरू करें सही तरह, जो फिजिक्स पढ़नी शुरू करनी है वो तो आपको बीएस का इंतजार करना पड़ेगा। अब क्या फिर मैट्रिक में या नाइन्थ में या टेंथ में फिजिक्स पढ़ाना छोड़ दें? ये तो तरीका नहीं होगा, फिर तो आपको फिजिक्स का पता ही नहीं चलेगा ना। तो एक तो ये रीजन है कि मैथमेटिकली आप इतने ग्रूम नहीं हुए होते, आपको डेफिनेशन मतलब आपको जब इंटीग्रेशन डेरिवेशन का पता ही नहीं है तो उस वक्त हम कैसे आपको इंटीग्रेशन डेरिवेशन, जैसे कि अगर हम उस वक्त ही कह दें कि ये 10 प्रॉपर्टीज ओबे होंगी, अभी तो आपको हेड एंड टेल रूल का नहीं पता, ट्रांसफॉर्मेशन का नहीं पता, तो मैं 10 प्रॉपर्टीज पे आपको उस वक्त लगाता हूं, तो वो पॉसिबल नहीं है। उस वक्त आपको यही कहा जाता है इट रिक्वायर द मैग्नीट्यूड यूनिट एंड फ्रैक्शन जो भी होती है, तो वो होती है, वो उस तरीके से चल सकता है। अच्छा, दूसरा एक और भी फैक्टर है, दूसरा लर्निंग एक समझाने वाला कौन है और समझने वाला कौन है, ये भी होता है। बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो कि कही नहीं जाती लेकिन आप उसको अज्यूम कर लेते हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने कहा ना, असल में जब भी आप ही की क्लास वालों को पता ना, वेक्टर की मैग्नीट्यूड की पावर होती है, वेक्टर की पावर नहीं होती, ठीक है। दूसरा मसाल के तौर पे आपने अक्सर पढ़ा होगा वर्क फॉर क्लोज पाथ इज जीरो, ठीक है, आपने पढ़ा होगा कि इफ यू आर मूविंग फ्रॉम वन पॉइंट, इफ टू पॉइंट आर ज्वाइनिंग विद ईच अदर देन वर्क विल बी जीरो, यस। अच्छा, असल में ये वर्ड ऐसा नहीं है, वर्क जीरो नहीं होता एवरी, हाँ देर इज अ कंडीशन, ठीक है, आपको पता है वर्क जीरो नहीं होता। आप अगर वर्क जीरो होता क्लोज पाथ के लिए, आप घर जाते ही हो रात को, किसी वक्त तो जाते ही हो ना, चाहे रास्ते में जितने भी सैर करते हो फिरते हो घर जाते हो, यदि जाते हो, ठीक है, तो आपके मोटर का साइकिल का तो पेट्रोल खर्च ही नहीं होना चाहिए, आपने क्लोज पाथ कर लिया पेट्रोल वापस आ गया, ठीक है, अगर वर्क जीरो है। आपने अक्सर सोचा होगा, मुझे ये याद है, मैंने भी जब मैट्रिक में था एक दफा मेरे टीचर ने मुझे एक एग्जाम्पल दी, कहते कि ना एक बंदा, फिजिक्स बड़ी मजे की चीज़ है, वो कैसे, अच्छा एक और भी बात है, हमारी जो पाकिस्तान की सोसाइटी है ना, ये सोसाइटी का भी असर है, हमारी सोसाइटी में जो चीज़ें नॉर्मल चीज़ों से हट के होती हैं ना, वो हमें बहुत अट्रैक्ट करती हैं, हमें जिनों पत्नियों की कहानियाँ और इस तरीके की चीज़ें बहुत अट्रैक्ट करती हैं, ये आपने नोट किया होगा, ठीक है, और फिजिक्स को भी हम उसी तरह ही लेते हैं। यार देखो ना, आम डेफिनेशन ये ऐसे है, फिजिक्स में ऐसे है, तो इसका मतलब फिर हमारी इंटरेस्ट डेवलप होती है। हम मजहब को भी ऐसे ही, अगर हमने किसी बुजुर्ग का जिक्र करना है तो उसकी ऐसी खूबी बताएंगे जो आम इंसानों में नहीं होती, या ऐसी चीजें वो, क्योंकि हमें अट्रैक्टिव हुई, हम अपने बारे में कहेंगे अल्लाह ताला किसी और सुन रहा है नहीं, मेरी मतलब कहने का मतलब है कि हम हर चीज को ना, वो क्या, मुझे वर्ड नहीं आ रहा कि एक ना वो फिक्शन टाइप, इंडिया के रहने वाले थे ना, असल में मुसलमान का मसला नहीं है, ये जो इंडिया का रीजन है ना, ये दियो मतलब ये जिनों परियों की कहानियों वाला देश था, बुतों का भी इसी तरह इनका, मतलब ये यहाँ के लोग जो है ना वो ऐसी इस तरह की चीज़ों पे ज्यादा इनको इंस्पायर करती हैं, यही वजह कि ये मजहब को और हर चीज को इसी तरीके से, मैं खैर उस किसी मजहब की बात नहीं कर रहा, मतलब यहाँ के जो रीजन जितने भी, चाहे हम मुसलमान हो चाहे जो भी हो, हिंदू हो चाहे जैसा भी हो, हमारा जो है ना, हमारी अट्रैक्शन है वो ना हर चीज़ को बहुत ज़्यादा, आपकी शायरी देख लो ना, किसी की हुसन की तारीफ कर दी है तो क्या है कि वो जी चांद जैसा खूबसूरत है या फूल से भी ज़्यादा, लेकिन आपने कभी गौर किया कि खूबसूरती की तारीफ और तरीके से हो सकती है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन चांद का इंसान के चेहरे से कोई मुझे कोई नजर नहीं आती, ठीक है, कोई मतलब खूबसूरत ठीक है, चांद भी खूबसूरत है, सूरज भी खूबसूरत है, मतलब पहाड़ भी खूबसूरत है, लेकिन ये ना उसका कंपैरिजन नहीं है, चांद की मतलब आप किसी के होठों की तारीफ कर रहे हैं, वो चांद में होंठ तो होते ही नहीं है, आई डोंट नो कैसे, या पहाड़ का तो नहीं होते, लेकिन आई डोंट नो कि इसमें खूबसूरती कह सकते हैं, खूबसूरती का तलक है, लेकिन ये नहीं है। मैं एक थोड़ी सी मजबी सी बात कर दूंगा, हम ये कहते हैं अल्लाह ताला जो कुछ करता है वो अच्छे के लिए करता है,
ठीक है, ये बड़ी हम इंस्पायरिंग हमारे जो है ना ऐसी बातें ज्यादा मजे की लगती है, हम फिजिक्स में भी यही करते हैं, ये असल में इस बात का कहने का। अब आप कहेंगे कि वो कैसे क्या, अच्छा कुरान में अल्लाह ताला कहता है नहीं आप पे बुरा वक्त भी आता है अच्छा भी आता है, और अगर बुरा वक्त आता है तो आपने सब्र करना है। और ये चीजें डाइजेस्ट नहीं होती, ये सिर्फ इंस्पायर करती हैं, लेकिन आप उसे कभी मानते नहीं है अनकॉन्शियसली। आप देखें कभी किसी की फौतगी पे आपने जाके मुबारक दी हो कि चलो ये तो अच्छा ही हो होगा, इसके पीछे अल्लाह ताला ने कोई अच्छा ही कर्म रखा हुआ है, नहीं कभी होता, ये अनकॉन्शियसली आपको पता आप झूठ बोल रहे हो, ठीक है। नहीं तो आप लोग ढोल ढमका लेके किसी की शादी मतलब फौतगी पे जाओ, फिर पता चलेगा कि ये इसको कितने लोग एक्सेप्ट करते हैं। तो इसके अच्छे पे तो आदमी खुशी मनाता है ना, लेकिन कहने का मतलब है कि इसी तरह फिजिक्स के साथ, तो फिजिक्स में आपको इंस्पायर करने के लिए क्या तरीका अख्तियार किया जाता है? और यार सर ने टीचर ने बड़ी मजे की डिफरेंट बात की है। क्या बात की है? एक बंदा बेचारा गधे की तरह जो है ना 100 किलो का वजन उठा के खड़ा हुआ था, नहीं डिस्प्लेसमेंट जीरो थी, और वर्क क्या हो गया? जीरो हो गया। और हालांकि ऐसा नहीं होता, वो बंदे की तो बेचारे की जान निकली होती है। तो जब भी व्हेन एवर यू कंज्यूम वर्क इज व्हाट इज द वर्क व्हाट इज द फॉर्म ऑफ द एनर्जी व्हेन एवर यू कंज्यूम द एनर्जी तो यू आर डूइंग द वर्क, वर्क जरूर होगा। नहीं मार्केट तुम्हारी भी बात है, इतना मुश्किल नहीं है। अच्छा अभी बात बताते हैं, पहले यहां से बात, ये जो क्लोज पाथ का वर्क है ना ये जीरो नहीं है, द वर्क जनरली वर्क डन बाय फोर्स फॉर क्लोज पाथ इज नॉट जीरो, लिख ले। हाँ वही कह रहा हूं, जनरली वर्क डन for closed path is not zero। ये नोट कर लेना इस तरह के छोटे छोटे, ये बातें इसलिए मैं लिखवा रहा हूं, मजाक मजाक में ये कुछ बातें हैं जो कि ना आपको MCQs में हेल्प करेंगी। जनरली वर्क डन फॉर क्लोज पाथ इज नॉट जीरो, देन लिखा क्यों हुआ है, उसमें क्या कंडीशन, कब जीरो होगा? जब दैट व्हेन द फोर्स इज कंजर्वेटिव। वैसे एक्चुअली दिस इज नॉट क्लोज पाथ, दिस इज सिंपल क्लोज पाथ। मैं सिंपल की बात डेफिनेशन जब हम आगे कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ेंगे ना वहां ज्यादा डिटेल में देख लेंगे। जनरल क्लोज पाथ भी मतलब क्लोज पाथ का सिंपल होना जरूरी है, वो क्या मतलब है उसको बाद में देख लेंगे, या सिंपल ना भी लिखो मैं खाली क्लोज पाथ के लिए लिखूंगा, आप ऐसे लिख लो ठीक है। दैट इज दी जो कंजर्वेटिव फोर्स है उनका वर्क जो है वो क्लोज पाथ के लिए जीरो होता है। यही वजह है अब ये ना पानी से बिजली कैसे बनाते हैं, यू नो दैट कि आप क्या करते हैं, कुछ भी नहीं करना पड़ता, पोटेंशियल एनर्जी के तो पानी जो है वो अल्लाह ताला बादलों की सूरत में ऊपर ले जाता है, फिर आता है, फिर एक डैम में इकट्ठा होता है, तो पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में इकट्ठा हुआ होता है। पोटेंशियल एनर्जी जो है जो ग्रेविटेशनल फोर्स है दैट इज ग्रेविटेशनल फोर्स इज अ कंजर्वेटिव फोर्स, ओके। सो इन द फॉर्म ऑफ कंजर्वेटिव फोर्स व्हेन यू डू मतलब पानी उसके होता है तो कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से
आपको वर्क नहीं करना पड़ता, आपको कोई एक्स्ट्रा वर्क नहीं करना पड़ता, वही वर्क जो है वो उसमें कन्वर्ट हो जाता। यही वजह होती है कि हम ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि अगर हमारी चीज़ें कंजर्वेटिव फोर्स में कन्वर्ट हो जाए और उनसे काम हम ले लें। अब पर आप मिसाल के तौर पे आप कहोगे नहीं सर जी, हर सूरत में पेट्रोल का, मिसाल के तौर पे आपने ये मार्कर है या ईंट है, ठीक है, आप उठा के ऊपर की तरफ फेंको तो ईंट को आपका सर फाड़ने के लिए दोबारा आपको कोई एनर्जी देने की या पेट्रोल देने की जरूरत नहीं है, लेट सर नीचे करना है, ठीक है, तो वो सर फट जाएगा। कहने का मतलब है कि कंजर्वेटिव फोर्स में वर्क जो है वो जो है डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड करता है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे, और जनरली वर्क जो है वो जो है किस पे डिपेंड करता है, फोर्स में तो करते ही है, दोनों सूरतों में करता है। जनरली वर्क जो है वो डिपेंड करता है पाथ पे, ठीक है, ओके। जनरली जो वर्क है वो किस पे डिपेंड करता है, पाथ पे, बट ये कैसा होता है इसे सारा हम आगे एविडेंस प्रूव करेंगे सर, ठीक है, ये बात की बात है, लेकिन अभी आप ये समझ लें, मुझे पता है अभी आपको बहुत से कंफ्यूज भी हो रहे होंगे कि नहीं हम तो डिस्प्लेसमेंट फोर्स मल्टीप्लाई भी फोर्स का डॉट प्रोडक्ट, फोर्स का डिस्प्लेसमेंट के साथ डॉट प्रोडक्ट लें तो देन दैट विल बी वर्क, यू आर राइट, और डेफिनेशन में भी उसी तरीके से चलता है, वो क्या है उसको हम बाद में देखेंगे, ठीक है। सो अभी हमारा यहाँ तक ये बातें हमारी क्लियर हो गई कि एक तो वेक्टर की मल्टीप्लिकेशन नहीं होती, दूसरा वेक्टर हमेशा, आप एक और एग्जांपल भी ले लें, फॉर एग्जांपल आपने ये पढ़ा हुआ है वेक्टर्स को, आमतौर पे जो आपने रियल अलजेब्रा में पढ़ा हुआ है, मैं अभी क्योंकि आगे हमने वेक्टर को टेंसर फॉर्म में पढ़ना है, ठीक है, जो कि एक्चुअल डेफिनेशन है वेक्टर की, हमने वेक्टर को क्या पढ़ा हुआ है, हर वेक्टर को आप इस तरह लिख सकते हो ना, ए को ए वन ए टू ए थ्री इसकी कंपोनेंट की फॉर्म, बी को बी वन बी टू बी थ्री, ए मल्टीप्लाई बी बी, ये क्या होगा ए वन ए टू ए थ्री, बी वन बी टू बी थ्री, इसका ऑर्डर क्या है, थ्री रोज वन कॉलम, थ्री रोज वन कॉलम, ये मल्टीप्लाई नहीं हो, वही बात करने लगा, तो दे कांट बी मल्टीप्लाई बिकॉज कॉलम इज नॉट इक्वल टू रो, इफ यू सी दैट दैट कांट बी, so this is wrong, yes, mean vector there is no definition to multiply the vectors, okay, so kyunki agar aap isko multiply karenge to rule hi nahi hai na, column ko vector ko kisi aur tarike se multiply kiya ja sakta hai, hame pehle ka transpose lena padega, theek hai, so what is the, so what is the dot, now the first topic of the tensor, that is the dot product, क्या मतलब हो नहीं सकता ना, आप मल्टीप्लाई करने का कोई मेथड नहीं, आपको जो कॉलम मैट्रिक्स है, जब वो डायरेक्ट प्रोडक्ट पढ़ोगे ना आगे इंशाल्लाह ताला, वो आगे मैथमेटिक्स में पढ़ेंगे वो क्या चीजें हैं, दैट इज द डिफरेंट थिंग, ओके, लेकिन दैट विल बी नॉट क्लोज अंडर एडिशन, अगर आप उस तरीके से करें तो वो कोई और चीज बनेगी, ठीक है,
नहीं, कोरस्पॉन्डिंग जो मैथमेटिक्स के आप ये जो मैथमेटिक्स के रूल बने हैं ना, ये भी एक बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि उसके पीछे रीजन है जो आप इसमें कोरस्पॉन्डेंस जो आपने कंजर्व रखनी होती है वो सिर्फ इस तरीके से ही रह सकती है, उस तरीके से नहीं रहेगी। वही मैं कह रहा हूँ जब हम आगे पढ़ेंगे तो फिर वो देखेंगे, ठीक है। मतलब ये जब आपने ये असल में तो मैट्रिक में भी आपको बताया, जब आप मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन पढ़ते हैं ना तो वहाँ ये बताते हैं कि वो कोरस्पॉन्डेंस जो इक्वेशन की लीनियरिटी है, आपने मेरा ख्याल है मैट्रिक्स के थ्रू सोल्यूशन निकालना, डिफरेंशियल इक्वेशन के सोल्यूशन अननोन का वो निकालने सीखे होंगे, तो वो तभी निकल सकते हैं जब आप इसको इस तरीके से, क्योंकि उसकी कोरस्पॉन्डेंस ही तब रहेगी। एनीवे अभी हमारा जो पलक है वो है स्केलर प्रोडक्ट। स्केलर प्रोडक्ट इज नॉट अ मल्टीप्लीकेशन, आई अगेन रिपीट इट, इट इज नॉट अ मल्टीप्लीकेशन, इट इज एक्चुअली द एज शी सेड, एक्चुअली इट इज अ प्रोजेक्शन ऑफ वन वेक्टर ऑन अदर, इफेक्ट ऑफ वन वेक्टर ऑन अदर। ओके, if you take the projection or effect of when, if you are learning something from me, then your dot product will be not a the dot product between us, that will be not zero, but if you are not learning anything, then your dot product will be not zero. Okay, so actually kya hai, baki sari definition to aapko pata hi hai, if this is a, if this is a b, a cos theta projection of a on b, ये आप लोगों ने पहले मैट्रिक का फैसला भी पढ़ा, ठीक है। और लेकिन हम इसे बियॉन्ड जाने वाले हैं, ठीक है, हमें इसकी जरूरत पड़ी इसलिए हमने एफएससी वाली डेफिनेशन तक नहीं रहना, लेकिन शुरू हम वहां से करेंगे। ओके, ये हमने प्रोजेक्शन बी का ए पे करा है, ठीक है, क्लियर हो गया या नहीं हुआ? ये ए का प्रोजेक्शन बी पे, तो डॉट प्रोडक्ट क्या होता है एक्चुअली, क्या होता है प्रोजेक्शन, ठीक है। सो ए डॉट बी दैट इज ये आपने इस पे सॉरी ये मैंने इधर इसको मतलब इंक्रीज किया, ये एंगल 90, ठीक है, यानी ये इसका प्रोजेक्शन इस पे करा, ठीक है, क्लियर हो गया? आप नहीं समझ आई दोबारा बता दूं, इसको आप बेशक उल्टा के देख सकते हैं, ए की मैग्नीट्यूड सेम है, यू आर राइट, दिस इज मैग्नीट्यूड ऑफ ए, दिस इज प्रोजेक्शन ऑफ बी, ये डिफरेंट होगी, ये प्रोजेक्शन जो यहां तक आएगी, ए तो वही रहेगा, ए की मैग्नीट्यूड ऐसे रहेगी, बी की प्रोजेक्शन यहां, ठीक है, गॉट इट? सो व्हेन एवर यू आर इंटरेस्टेड टू फाइंड द इफेक्ट ऑफ वन वेक्टर ऑन अनदर, यू मस्ट टेक अ डॉट प्रोडक्ट, ओके। So dot product is, what is the dot product? Number one, projection, is tarah ka word passing through third along
components. Such kind of words come in your statement, in any statement, these all mean the dot product. Whenever you say that the effect along this or passing through this, along this, these are will be defined as a dot product. For example, compare law kya hai? एग्जाम्पल्स ले लेते हैं. एम्पेयर लॉ क्या है? यस, कौन बोलेगा? यस, क्या है एम्पेयर लॉ? ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड अलोंग दी टोटल मैग्नेटिक फील्ड along closed path is always equal to mu naught times mean multiplication this that is yes. टोटल इज रिप्रेजेंटिंग बाय टोटल किसे रिप्रेजेंट किया जाता है? समेशन. मैग्नेटिक फील्ड दी क्लोज पाथ पाथ इंटीग्रेशन. यू आर राइट, इंटीग्रेशन भी यूज कर सकते हैं, अभी उसी की बात भी करते हैं. ठीक है, ये डिस्क्रीट के लिए. ठीक है, खुल के बोला करो. अगर आपको कोई रिजर्वेशन भी हो तो आप पूछ सकते हो. ठीक है, तो यहां क्या आएगा? क्लोज. यहां जो एक वर्ड अलॉन्ग यूज हो रहा है, असल बताने का ये मतलब है. उसका क्या मतलब है? दिस इज एक्चुअली, असल में सारी बात का बताने का मतलब ये, दिस इज डॉट. ठीक है, इक्वल म्यू नॉट टाइम्स मीन मल्टीप्लीकेशन ठीक है, ये किसके लिए है? और जैसे क्लोज पाथ के लिए ओके आप वाली बात. ठीक है, फॉर कंटिन्यूस वो चाहिए. इफ द समेशन इज कंटिन्यूस देन दैट विल बी इंटीग्रेशन. इफ द समेशन इज डिस्क्रीट मीन दैट कैन बी काउंट देन दैट विल बी अ समेशन. ठीक है, अच्छा यहां भी देखो, आपने यूज किया जो इंटीग्रेशन है ना, दैट इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग द पाथ. व्हेन यू डिवाइड द पाथ इनटू इफ दैट इज द डिस्प्लेसमेंट, मैं वो बात बताना चाहता. इफ यू आर इंटरेस्टेड टू यूज द डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट तो कलेक्टिवली आती है. ये जो स्मॉल पाथ में डिवाइड करके इसको इन्फिनिटीजिमल क्लोज करने का मकसद ये होता है, दैट इज द अलोंग द पाथ. क्लियर हो गया? समझ आई है या नहीं इस बात की? इसकी प्रूफ की तो जरूरत नहीं है. ठीक है, वर्क क्या हुआ? वर्क की क्या डेफिनेशन होगी? वर्क क्या है? एनर्जी कंज्यूम्ड व्हेन अ डिस्टेंस कवर्ड अंडर द एक्शन ऑफ फोर्स. ठीक है, तो एनर्जी क्या होती है? एनर्जी जो कंज्यूम होती है. ठीक है, दैट विल बी अ डब्ल्यू
कंज्यूम्ड व्हेन डिस्टेंस, डिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर दो डेल्टा एल से, ओके असल में हमने ढूंढना डॉट क्यों यूज कर रहे हैं, अभी ये सिर्फ समझ रहे हैं अंडर द एक्शन एंड दैट इज द फोर्स. सो डॉट इज एक्चुअली इफेक्ट. जब भी व्हेन एवर यू यूज द सच काइंड ऑफ वर्ड एक्शन, अंडर द एक्शन, अंडर द इफेक्ट, ड्यू टू दिस, असल में वर्क जो है वो अफेक्ट की वजह से होता है. और I and similarly this will be A to B. For consciousness. Mean if mass is moving from A to B, the path, this path shape, this is along the integration. Displacement लेनी होती, अगर आपने displacement लेनी होती, तो आप directly apply करते. लेकिन यहाँ integration क्यों आ रही है? क्योंकि change along the path है. You have divided it into the small patches, not a ये path है, ठीक है, इसके साथ integrate. आपको you have to divide it into the small patches and it patches must be a so small that it approach to infinity is small, it approach to zero. तो तब अगर आपने displacement लेनी होती तो directly delta आ गया, ठीक है. अगर ये कंजर्वेटिव फोर्स हो तो देन यू यू हैव नॉट टू टेक दिस, यू हैव डायरेक्टली टेक दिस डी एल एंड देयर विल बी नो समेशन. व्हाई वी टेक द इंटीग्रेशन? बिकॉज वी आर दैट इज अलोंग द पाथ. नहीं, हमें डिस्क्रीट नहीं लेनी पड़ती. मैं फिर लिफाफ को थोड़ा सा रिपीट कर देता हूँ. मैंने ये कहा है, मैं दोबारा बता देता, इफ दिस पोजीशन इज आर वन, इफ दिस इज पोजीशन इज आर टू, आर टू इज फाइनल पोजीशन, आर वन इज इनिशियल पोजीशन, ओके, दिस इज आर टू, दिस इज आर वन, ओके. मैं इसको साफ कर दूं, एक ये नोट कर लो. Okay, this is R1, okay, when this is at A, and this is the final position B, this is R2, according to head and tail rule, head is joining with the head and tail with the tail, okay, R2 is actually this sum of R1 plus delta R, and delta R is actually the R2 minus R1, this is the displacement. ओके, गॉट इट. फॉर कंजर्वेटिव फोर्स, मैं कंप्लीटली लिख देता हूं, फॉर कंजर्वेटिव फोर्स एफ, इफ द फोर्स इज कंजर्वेटिव, ओके, वर्क विल बी एफ डॉट डेल्टा, मीन दिस डिस्प्लेसमेंट. This will be a. This will be a work. You will multiply a force directly with the displacement. Whatever that, if that displace, if that path is closed, then this displacement zero, and you will put zero. And when you multiply with zero, the result will be a
जीरो, वर्क विल बी जीरो. ओके, बट इफ एफ इज नॉट कंजर्वेटिव, ओके, देन व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू यस, बट मतलब अब मैं प्रॉपर से करने लगा हूं. Then we have to divide it into small patches, like delta R, delta R1, delta R2, delta R3, and delta Rn. Okay. Then we have to divide delta R into small patches, okay, and W क्या बन जाएगा आपके पास, sum of I equal to 1 to N for timing. अभी ये definition सही नहीं है, इसमें क्या गलती है मैं बता, delta R I आ जाएगा, ठीक है, इसको हमने small patches में divide किया और ये गया. But delta R is not equal to delta L, क्योंकि ये delta R है जो this, ठीक है, अब ये delta R है, ये sorry मैं गलत लिखा था, ये delta R है, delta R2, delta R3 और delta R, और ये आपके पास क्या है, और ये जो आर्क लेंथ है ये लेंथ है, ठीक है, बट दे आर नॉट सेम. यहां भी डेल्टा आर इज नॉट इक्वल टू डेल्टा एल. यहां ये देखो ये लेंथ बहुत ज्यादा है, और इस वजह से अगर वो कंजर्वेटिव फोर्स है तो हमें इससे फर्क नहीं पड़ता वो सेम है या नहीं, तो हम डेल्टा आर लेंगे. लेकिन अगर जनरल है तो वो हमें नहीं लेना पड़ेगा, फिर हमें इससे स्मॉल पैचेज में, ये भी ठीक नहीं है, क्यों, अभी भी ये बराबर नहीं है, सो दिस इज रॉन्ग. So this this formula is also not acceptable. क्यों acceptable नहीं है, कि ये delta L delta R के बराबर नहीं. What we have to do, इसको एक्सेप्टेबल बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यस, सो वी विल लोकलाइज. अभी मुझे चाक इस्तेमाल करना नहीं आ रहा, मैं असल में इंप्रूव करना चाह रहा हूं अपनी चाक की. So we will localize. Localize means delta R must be approach to zero. In so small that will become a zero. And this will be converted into the, मैंने उस दिन बताया था आपको कि बहुत स्मॉल होने का मतलब क्या है, डीएल बन जाना, ठीक है, इन हाँ जी लिमिट अप्लाई कर दिया, और ये क्या बन जाएगा, अब टेंजेंट बन जाएगा डेल्टा आर. डेल्टा आर जो है वो क्या बन जाएगा, डीएल के ना टेंजेंट बन जाएगा, और ये भी एक वेक्टर बन जाएगा, क्योंकि एट लोकलाइजेशन एवरी कर्व विल बिकम अ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, सो दैट्स व्हाई लोकलाइज मीन अप्रोच टू जीरो. अब चीज को बिल्कुल छोटा करते जाओगे तो उसकी कर्व जो है खत्म होती जाएगी, और आप अप्रोचिंग टू जीरो कर देंगे तो देन दैट विल बी बिकम अ स्ट्रेट लाइन. सो इन दैट केस डी आर बिकम अ डी एल एंड वर्क विल बिकम क्या आ जाएगा, आई इक्वल टू वन टू, अगर नंबर ऑफ पैचेस अप्रोच टू जीरो अगर लोकलाइज कर देते हैं और लेंथ जीरो हो जाती है तो नंबर ऑफ पैचेस कितने हो जाएंगे,
इन्फिनिटी एंड एंड दिस बिकम ए टू बी एफ डॉट डी एन. This is defined as a line integral. आपने पढ़ा होगा. आगे हमें जूस करना था इसलिए हमने. This is defined as line integral of force. So this means if that is a non-conservative force, that will be along the. अच्छा attendance से परेशान ना होना. अगर आप लोग result अच्छा show करते हो तो then जो बच्चे लेट हो गए उनकी परेशानी का कोई मत. लेकिन दैट मस्ट एवरी मन मस्ट कवर द कोर्स और उस इस एबिलिटी आना चाहिए. ठीक है. अगर नहीं आता तो फिर ओके अब क्लियर हो गया. सो वर्क इज ऑलवेज डिपेंड अपॉन द पाथ एंड व्हाट इज द डॉट. हमने आज क्या सीखा. डॉट क्या है. व्हाट इज द डॉट. Projection effect and whenever you consider that whenever you take the effect or anything that will be defined as a dot product. Okay, and dot product is not multiplication. So agar aapke paper mein pucha ja sakta hai ki v ki power n find kare so your answer must be matlab aapko pata hona chahiye chote chote question. What will be the answer. V ki power n kare answer will be can't yes can't be find because vector can't be multiplied. We can only aage wo bhi answer hai. We can only take power of the magnitude. We may only find V की magnitude की power. Okay, we may. Okay, and what is the way to find the magnitude? There is only one method to find the magnitude because सबसे ज्यादा इंसान का effect हर चीज का अपना है. आदमी सबसे ज्यादा किससे सीखता है. अपने आप से ना. तो अपने आप का जो प्रोजेक्शन है वो क्या होता है आप पे सबसे ज्यादा. तो लेंथ दैट. सो द ओनली वे टू फाइंड द लेंथ ऑफ वेक्टर. व्हाट इज द लेंथ. वी डॉट वी. व्हेन वी टेक द डॉट प्रोडक्ट देन वी कैन फाइंड द मैग्नीट्यूड. ओके एंड V की पावर n किस तरह. V किसके बराबर होएगा. V डॉट V 1 बाई टू. ओके एंड V विल बी V की पावर n कैसे फाइंड कर सकते हैं. V डॉट V यानी देयर इज ओनली वन वे. असली यू टेक डॉट प्रोडक्ट एंड फाइंड द स्क्वायर एंड देन टेकिंग द स्क्वायर रूट आफ्टर देन यू मे फाइंड इट. ओके so this is the value to find the is actually ab hum tensor ki taraf ja rahe hain. अपने आप से जब डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो यस प्रोजेक्शन होगी. अपने आप से प्रोजेक्शन लेंगे तो वो उसकी लेंथ आएगी. ठीक है. यू आर एब्सोल्युटली. अच्छा अब हम ये बातें तो थी सारी अच्छी तक की या थोड़ी बहुत कुछ नहीं आई. अब बात क्या है कि एक तो हमने ना जब भी लेंथ लेनी है तो उसका मतलब डबल लाइन. दूसरा डॉट प्रोडक्ट तो हमने ले लिया. असल में तो वो तो हमने शुरू कर लिया समझ लिया. असल में जो जनरली है दैट मस्ट बी राइट इन द फॉर्म ऑफ कैट ब्रॉ नोटेशन. असल में हम टेंसर की तरफ जाए. ठीक है. तो हमने कहा था कि हम ऐसा ऐसा बात को करेंगे FSA की बात से बैटिक से शुरू किया करेंगे और फिर उसको लेके दैट एक्चुअली द डॉट प्रोडक्ट इज दिस इज द डॉट प्रोडक्ट. ओके एंड दिस डिफाइन एज पढ़ी हुई आपने कैट ब्रॉ नोटेशन. दिस मैं बता रहा
ठीक है. सो वेक्टर व्हेनेवर यू टेक डॉट प्रोडक्ट इट हैज द टू पार्ट्स, वन इज डिफाइंड एज इट्स कैट के जो कि वेक्टर है, एंड वन इज डिफाइंड एज प्रॉड जो कि उसके इफेक्ट को रिप्रेजेंट करेगा, जो उसका एक चीज का इफेक्ट ले रहे होते हैं और एक चीज के अपने अपना वेक्टर ले रहे होते हैं. सो दैट्स द ओके. सो एक्चुअली क्या है, आपने FSA में क्या देखा? अच्छा पहले मैं ओरिजिनल डेफिनेशन, ब्रा विल बी द हर्मिशियन कंजुगेट ए डैगर एंड दिस विल बी अ बी, ए डैगर बी. वट इज डैगर? डोंट नीड टू बी वरी, आई विल एक्सप्लेन इट. ओके, सो एक्चुअली डॉट प्रोडक्ट पढ़ाने का मकसद ये था कि यू कैन अंडरस्टैंड वट इज द एंड दैट विल बी यूज इन द क्वांटम मैकेनिक्स एवरीवेयर. ओके, सो दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. एज आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन कि जो कुछ भी आप सीखोगे तो वो दैट विल बी यूज इन यूर क्वांटम मैकेनिक्स, क्लासिकल मैकेनिक्स एंड इन ऑल सब्जेक्ट. सो ओवरऑल ये सारा सब्जेक्ट आपके सारे कोर्सेज को कवर करता है. ठीक है, सो दैट्स वाई दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट. ओके, ओके, सो दिस इज वन इज सो व्हाट इज दिस? दिस इज अ डबल ऑपरेशन. ओके, डैगर मीन दैट इट सेज दैट हर्मिशियन कंजुगेट. ओके, दिस इज डिफाइंड एज हर्मिशियन कंजुगेट. हर्मिशियन कंजुगेट इट इज अ if we take a hermitian conjugate, that means you are taking the complex conjugate and transpose, or you are taking transpose hermitian conjugate, or you are taking both together. All are possible and all have the same meaning. जैसे वेक्टर में ऑर्डर चेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसमें भी ऑर्डर चेंज करने से फर्क नहीं पड़ता. चाहे आप कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ले लें पहले, फिर ट्रांसपोज ले लें. मैं दोनों का मीनिंग भी बताऊंगा, इसलिए डोंट नीड टू बी वरी. अगर इफ यू आर अनफेमिलियर विद दिस टर्म, हर्मिशियन कंजुगेट मीन कॉम्प्लेक्स कंजुगेट, दिस स्टार मीन कॉम्प्लेक्स कंजुगेट. मीन इफ यू टेक इफ दिस इज अयोटा, इफ यू देन इट विल चेंज द साइन, बट वी डोंट नो ए इज अ रियल नंबर आर कॉम्प्लेक्स. ओके, सो दैट्स व्हाई आई मस्ट राइट इन दिस फॉर्म. ओके, ये डैगर डैगर स्लीप का निशान, ये मैंने इसका मीनिंग भी बता दिया. दैट इज ये इस तरह करके होता है, ये नीचे से मतलब तलवार की शेप थोड़ी सी समझ. स्लीप को डैगर कहते हैं इसको, वैसे डैगर लफज इसका मीनिंग है डैगर. ठीक है, नहीं पता नहीं मुझे, इतनी अच्छी मेरी इंग्लिश नहीं है, सो आई एडमिटेड कि मतलब इसकी वैसे पीछे क्या है. ठीक है, मैं मैथमेटिक्स की फॉर्म में बता सकता हूँ इसका क्या मतलब है. ठीक है, आई डोंट नो, वो तो मैं आपको बताऊंगा. ठीक है, तो अब क्वेश्चन ये है कि डैगर क्यों कहते हैं या डैगर का मीनिंग क्या है फिजिकली, वो आप अपनी तरफ से मुझे भी बता दीजिएगा. ठीक है, मुझे नहीं पता इसका. ठीक है, वैसे मेरे जो शायद ऐसा, लेकिन ये जो स्लीप का निशान है ना, ये आया था कि वहां जब निशान देते थे ना सजा, जो बहुत कोई हुकूमत को लगता था बहुत बड़ा मुजरम है तो उसको रस्सियों से बांध के लटका देना और भूख प्यास से और उसकी मतलब. ठीक है, दैट्स मतलब हिस्ट्री उसकी यही बनती है, आई डोंट नो, बट यहाँ इससे उससे कोई मराद नहीं है. ठीक है, कंप्लेक्स कंजुगेट से मराद है माइनस. ठीक है, एंड ट्रांसपोज का मतलब क्या है? इफ यू हैव आई जे, इफ यू टेक अ ट्रांसपोज, देन इट मीन रो विल बी चेंज रिप्लेस विद द कॉलम, कॉलम विल बी रिप्लेस विद द रो. सो दैट्स द मीनिंग ऑफ दीज टू ऑपरेशन. ओके, सो ओके, सो इफ
you are taking the dot product between two vectors, okay, and these vectors are n dimension, a1, a2, a3, up till an. If n independent basis, okay, b1, b2, b3, bn, okay, so a1, a2, a3, an, b1, b2, sorry, here will be a trans, Hermitian conjugate, bn, okay, clear ho gaya? Okay, so as I have already explained, A and B are a vector itself, and A1, A2 independent orthonormalized components. Normalized होना जरूरी नहीं है, orthogonal components, okay, independent components. Do you know एक vector के कितने components होते हैं? ये छोटे-छोटे metric FSC के सवाल है, है? मैक्सिमम कितने कंपोनेंट रख सकते हैं? इन्फिनिटी रख सकता है. मैं चीज जरा असल मेरा ख्याल है आप काफी ज्यादा ठीक है, आप लोगों को भी इसी तरह सोचना चाहिए. मैंने आपको कहा कि एक वेक्टर यहाँ के जो कंपोनेंट्स होते हैं ना, कंपोनेंट्स क्या होते हैं जिनको ऐड करके रिजल्टेंट आए, उन्हें तो आप किसी भी तरीके से ऐड कर सकते हैं. आप वेक्टर कहीं किसी चीज के भी अलाउंड ले लें, ठीक है. एक वेक्टर ए का a1, a2, a3 भी हो सकता है, a1, a2, 3, a4, 5, a6, 7, 8, 9, 10, आपने वेक्टर्स को ऐड किया, उसका जो रिजल्टेंट होगा वो उसके कंपोनेंट्स होंगे. ये दीज आर दी ऑर्थोगोनल कंपोनेंट्स. ऑर्थोगोनल कंपोनेंट्स कितने होंगे? जितने नंबर ऑफ जितनी स्पेस है, जितने नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट उसके बन सकते हैं, ठीक है. डिमेंशन ऑफ द स्पेस पर डिपेंड करता है. अगर थ्री डिमेंशन स्पेस है तो थ्री कंपोनेंट्स बनेंगे, अगर एन डिमेंशन स्पेस है तो एन कंपोनेंट्स बनेंगे. क्वांटम मैकेनिक्स में आप इन्फिनिटी डिमेंशन लेते हैं तो आपकी एन की जगह इन्फिनिटी होगा, कैसे होगा वो भी हम देख लेंगे, ठीक है. सो दैट मे बी राइट इन दिस फॉर्म. सो एन बेसिस, सो दे आर एन, ओके. ये क्या आ जाएगा आपके पास? पहले कंप्लेक्स कंजुगेट ले लें, ठीक है. कंप्लेक्स कंजुगेट लेंगे तो सब पे कंप्लेक्स कंजुगेट आ जाएगा. क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ रहे हो आप लोग? अच्छा, बिल्कुल, ये चलो आपको वहां फायदा देगा, ठीक है. जी सर, मैं बताता हूँ, वो भी बात करता हूँ. यू आर राइट, दैट मे बी रियल नंबर, बट जनरली क्या होगा मैं वो सारी बात करता हूँ, ठीक है. प्लीज मुझे थोड़ा सा टाइम, ठीक है. ये ट्रांसपोज आ जाएगा. हर कॉम्प्लेक्स नंबर इज अ रियल नंबर टू, मतलब सॉरी मैं गलत बोल रहा हूँ, हर रियल नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर भी है. उसकी वजह यह है कि उसका जो इमेजिनरी पार्ट है वो आप जीरो ले लेते हो, ठीक. तो जनरली आप कॉम्प्लेक्स डील करते हो, और अगर रियल नंबर है तो ए डॉट बी विल बी इक्वल टू बी डॉट ए, सॉरी रियल नंबर है. और अगर जनरली जो आप क्वांटम मैकेनिक्स वगैरह में पढ़ते हैं वहाँ रियल नंबर नहीं है, वहाँ कॉम्प्लेक्स नंबर्स है. रिलेटिविटी में भी आपके कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं, टेंसर्स इसी वजह से इंट्रोड्यूस हुए. तो आपके ज्यादातर जो आप बाकी जो जितनी भी मॉडर्न फिजिक्स का डाटा इज बेस्ड ऑन दी कॉम्प्लेक्स नंबर्स, तो दैट्स व्हाई हम इसे जनरली ले. और जनरली ए डॉट बी इज नॉट इक्वल टू बी डॉट ए, ठीक है. दैट इज द हर्मिशियन कंजुगेट ऑफ ईच अदर, ओके. बट इन रियल नंबर दैट इज एफएससी वाज नॉट रॉन्ग,
That was based on the real number. Your simple classical mechanics is based on the real number. That's why A dot B is equal to B dot A. But when you take the complex complex space or complex numbers, then that mean A dot B will not equal to B dot A. Okay. So what will be the, when we take the transpose, this will be A1, A2, A3. मैं रियल नंबर को इसलिए नहीं डील कर रहा कि वो आप बहुत अच्छे तरीके से आप अब आपको आता है. B1, B2, B3, B. Corresponding element, first column element will be multiplied with the first row element. Second column element will be multiplied by the column. So I equal to 1 to N AI BI. So this will be A dot B. ये वेक्टर्स हैं, ये उसके कंपोनेंट. मैं इसको आसान जबान में दिखा देता हूँ, ठीक है? मुझे मेरा ख्याल है आई मस्ट मेंशन इट इन दी जो आप नंबर्स तीन नंबर्स VX, VY, VZ की फॉर्म में मैं उस तरह भी बताऊँ, फिर हम उससे ज्यादा. मिसाल के तौर पे वैसे जरूरत नहीं थी, लेकिन अगर आपको चाहिए तो मिसाल के तौर पे VX, VY, VZ, ठीक है, और U, UX, UY, UZ, ओके, क्लियर हो गया, ठीक है. तो U डॉट V क्या हो जाएगा? V डॉट U, that can be write in the form of V U, ठीक है, that is, मैं कट्ठा डायरेक्टली लिख लूँ या चलो VX, VY, VZ, UX, UY, UZ. So this is 1, 2, 3 VI. Okay. अच्छा, हाँ ये जरूरी है. उसकी वजह ये है, एक तो फर्स्ट कॉलम जो है वो फर्स्ट वेक्टर में आएगा, सेकंड वेक्टर में आएगा. अगर आप इसका पहले ले लेंगे यू नाउ डैट के क्या होगा? नहीं, मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है. But that's why this order is necessary. सिर्फ पहले वेक्टर का कॉलम और दूसरे वेक्टर का जो है रो. सो अब क्या है कि कैट क्या चीज है? कोई भी चीज कैट है. अच्छा, आप कह रहे हो कि कॉलम मैट्रिक्स की बजाय कॉलम मैट्रिक्स की जगह मैट्रिक्स हो, ऑर्डर ऑफ एन एन सम ऑर्डर हो, 3-3 का हो जाए या 5-5 का हो जाए. अच्छा, एक्चुअली जो वेक्टर की डेफिनेशन है ना, हम तो आमतौर पे जितने भी वेक्टर्स हैं, हम यूजली जो वेक्टर्स हैं उनको कॉलम मैट्रिक्स की फॉर्म में ही लिखते हैं, क्योंकि उनको बेसिस के फॉर्म में उस तरीके से लिखा जा सकता है, ठीक है. तो वेक्टर्स टेंसर्स आ रहा, सिंगल रैंक टेंसर्स आ रहा, मतलब जो कॉलम मैट्रिक्स की फॉर्म है, डेट ऑफ दी वेक्टर, ये सारा कुछ हम वही पढ़ने लगे. असल में हम टेंस की, ये टेंसर्स की ही फॉर्म है, ठीक है. तो वेक्टर की जो ओल्ड डेफिनेशन थी, जैसे मैंने पहले कहा कि उसमें बहुत से कॉम्प्लिकेशन थी, उनको यूनिफाई करके सिंपल करके हम उसकी तरफ चल रहे हैं कि डॉट प्रोडक्ट क्या है. डॉट प्रोडक्ट की ही डेफिनेशन हमें जो है उसी को यूज करते हुए जो है हम आके यूज करेंगे. अच्छा, अब ये है कि ये मल्टी रैंक टेंसर क्या होता है, ये सारा कुछ आगे हम पढ़ेंगे. जैसे आपने कहा कि ना, अगर आपके पास मैट्रिसेस है, ये सिंगल रैंक की ना मतलब कॉलम मैट्रिसेस की मल्टीप्लीकेशन, आउटर प्रोडक्ट. जैसे मिसाल के तौर पर आप जब क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं तो आपके पास एक मैट्रिसेस आता है, ठीक है. तो ये उसकी फॉर्म ही है,
वो आगे हम पढ़ेंगे. एक्चुअली फिजिकली वो जो है वो आउटर प्रोडक्ट्स हैं, वो दे आर नॉट अ वेक्टर. ठीक है, सिंगल एक्सटेंसर्स आर एक्चुअली द वेक्टर्स. ये सारा प्रूफ हम आगे पढ़ेंगे. ठीक है. और आपने कभी, मेरे ख्याल आपने भी कभी जो है ना वो कॉलम मैट्रिक्स के अलावा कभी भी किसी को किसी भी वेक्टर को कॉलम मैट्रिक्स के अलावा कभी नहीं लिखा. लिखा किसी फोर्स वगैरह कॉलम, यही है ना वी एक्स वी वाई वी जेड, मतलब रियल नंबर में फोर डायमेंशन में वी एक्स वी वाई वी जेड टी की फॉर्म में आ जाएगा. ठीक है, उसका स्पेस कंपोनेंट आ जाएगा. हिल्बर्ट स्पेस में जाएंगे तो इन्फिनिटी कंपोनेंट्स आ जाएंगे. इन्फिनिटी कंपोनेंट्स कहाँ से आते हैं? हाँ जी, हाँ वेक्टर जो है बताते खुद जो है उसका जो है वेक्टर जो है वो कॉलम फॉर्म में है. ठीक है, इस दैट इज डिफाइंड एज अ कैट. जो वेक्टर है वो कैट कहलाएगा. ठीक है, कैट विल बी इट्स प्रोजेक्शन विल बी इन द फॉर्म ऑफ द रो. यू आर राइट, दो पार्ट है इसके. ड्यूअलिटी का लफ्ज भी आपने कहीं मैथमेटिक्स में कही है, जगह पे प्रोजेक्शन के नाम से, ब्रा के नाम से, इस तरह मुख्तलिफ. ये उसकी इसका कवरिंग वेक्टर होता है. ठीक है, दैट विल बी कवर्ड इट. जो एक्चुअली वेक्टर है वो दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ कॉलम एंड देयर प्रोजेक्शन इफेक्ट आर मीन कवरिंग वेक्टर दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ रो. दैट्स आई एम यूजिंग द रो, दैट्स द रो. बट दिस विल बी अ ब्रा, दिस इज नॉट कैट. वेक्टर इटसेल्फ इज कैट, दिस इज अ कैट. So this this is a cat. Okay. What is the bra? If we take Hermitian conjugate of the cat, that will be rho. Yes, that will be rho. Okay, so this will be right in this way. Okay, so this is your A dot P. It so dot product has a two parts, one cat and one is bra. So now the question is in QM quantum mechanics the dimension must be infinity. कैसे हो सकती है वो सारी मैं आपको बाद में explain करूंगा. ये भी आपको surprisingly may be कि बहुत shocking लग रहा हो, अजीब लग रहा हो कि आपने n कैसे ले लिया. moment तो आपने 3 लिया हुआ है, या चलो जी 4 dimension में 4 लिया हुआ है तो n क्यों ले रहे हैं. इन सब बातों का जवाब जो है हम थोड़ी देर बात देते हैं. ठीक है, तो quantum mechanics में dimension infinity क्या है? infinite है. so that will be defined as a Hilbert space. okay, so उसमें वेक्टर कॉल फाई और फाई की फॉर्म में लिखते हैं एक बी की जगह. ठीक है, और नाम तो किसी भी तरीके से, जैसे एफ हो सकता है वेक्टर, कोई भी हो सकता है. ठीक है, एंड डायमेंशन विल बी for discrete 1 to infinity fine. yes yes all right sorry okay okay always remember these are the difference and these are the difference. These are the vectors like capital A. These are vectors like capital A. ठीक है, phi and phi. Yes. Phi and phi like A B. ठीक है, जैसे मैंने पहले use किया. ठीक है, and ये थोड़ा सा टिल्ट है. ठीक है, इसके ये तीसरा वो नहीं है,
और ये भी टिल्ट है, ठीक है, शायद में अनुराग करने में, ठीक है, ये कोमा डाला है मतलब डिफरेंट। ये क्या है, ये दोनों बातें ब्रेन में रखनी है। पेपर में आप अक्सर ये गलती करते हैं ताकि नंबर्स ना कटे, ये मैं डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि दे आर नॉट सेम थिंग, दे आर डिफरेंट। ठीक है, ये उसके कंपोनेंट है, हार्मोन कंपोनेंट, ठीक है, और इसके साथ हमेशा डिसीज आना खैर जरूरी नहीं है, वो मैं बाद में बता। ये साई का ये, ठीक है, ये उसके कंपोनेंट है, मतलब यू मस्ट रिमेम्बर के देर आर नॉट इक्वल थिंग एक्चुअली। इसके ऊपर डैगर है, इसके ऊपर ये विदाउट है, ठीक है, लेकिन ये इस पे सबमिशन था, इन पे सबमिशन नहीं आती, ठीक है, ये आपने ज़हन में रखना है क्योंकि ये क्वांटम मैकेनिक्स में आप बहुत ज्यादा आगे गलती कर सकते हो इस चीज की, ठीक है। ओके, ऑर्थोगोनल कंपोनेंट्स कौन से हैं जिनके दरमियान एंगल 90 होगा, मतलब ठीक है, वो तो का वैसे 90 एंगल होना भी जरूरी नहीं है, वो मैं आके आपको बताऊंगा, ठीक है। ये बड़ी बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो कि हम वैसे ही मतलब कंसेप्ट वाइज शुरू तो होती हैं। एक्चुअली क्या है कि आपने नंबर ऑफ मोड्स, आपने वेव्स एंड मैकेनिक्स का कोर्स पढ़ा होगा तो उसमें देखा होगा कि आपने नंबर ऑफ बीट्स 2 हैं, इवन दैट आर मूविंग अलॉन्ग द एक्स एक्सिस, देयर डॉट प्रोडक्ट विल बी टेकिंग एज अ 0, दैट्स व्हाई डायमेंशन विल बी अ 2, इफ देयर नंबर ऑफ बीट्स आर 3 देयर डायमेंशन ऑफ 3, क्यों, इंडिपेंडेंसी कंसेप्ट शुरू हुआ था डॉट मतलब सिंपल प्रोजेक्शन से। तो ये एक्चुअली जब चला जाता है तो ये सिर्फ सिंपल मल्टीप्लीकेशन नहीं रहता, सिंपल प्रोजेक्शन नहीं रहता बल्कि इफेक्ट है। तो अगर दो चीजें इंडिपेंडेंटली मूव कर रही हैं तो देन इवन देन डायरेक्शन इज, मतलब आप किसी के साथ चल रहे हो सकता है कि आप उससे कुछ ना सीखो, इवन आप साथ चल रहे हो आपका एंगल फिजिकल एंगल जो है वो 0 है लेकिन या 180 है, लेकिन एक्चुअल आपके साथ जो आपके जो सीखने का अमल है उसका एंगल जो है वो 90 है। इसे टोपोलॉजी इसी वजह से हम लोग पढ़ते हैं, हम इफेक्ट की वैल्यू को ज्यादा समझते हैं, हम उसकी ज्योमेट्री की प्रॉपर्टीज के लिहाज से, फिजिक्स इज बेस्ड ऑन द प्रॉपर्टीज ऑफ द ज्योमेट्री, इट्स टोटली बेस्ड ऑन द टोपोलॉजिकल इफेक्ट्स। किसी चीज में जैसे कि मिसाल के तौर पे होल होने का मतलब ये नहीं है कि उसमें सुराख हो, होल से मुराद है कि आप एक कंडक्टर में इंसुलेटर डालते हो, ठीक है, एक कंडक्टर है, मटेरियल चेंज हो गया, ठीक है, देन दैट विल बी इन टोपोलॉजिकल लैंग्वेज दैट विल बी डिफाइन एज अ होल, मीन क्योंकि द प्रॉपर्टीज इज कंप्लीटली चेंज व्हेन थिंग्स आर चेंज। इसी तरह ये 90 का एंगल वैसे तो देखा जाए तो 3 के अलावा कैसे बनेगा, या चलो कॉम्प्लेक्स नंबर की 4 डायमेंशन ले लें तो 4 बन गया, तो एन कैसे बन सकता है, वो इसी तरीके से कि आपके जो नंबर ऑफ बीट्स बढ़ाते जाते हैं, व्हेन यू इंक्रीज द नंबर ऑफ बीट्स 3 से 4 आए, 5 आए, 6 आए, 7 आए, तो देन दैट विल बी डिफाइन एज अ डायमेंशन, उतनी ही बेसिस हो जाएंगी, और उनका एंगल जो है वो डॉट प्रोडक्ट का वो 90 कंसिडर होगा, वैसे एग्जैक्ट एंगल 90 ही होगा। अब क्वांटम मैकेनिक्स में क्या होता है कि एक पाथ जो है वो इंफिनिटी पाथ ले सकता है, उसके नंबर ऑफ बेसिस कितनी बनती है, मतलब 3 बीट से 4 हो गया, 5 हो गया, इन्फिनिटी बन गया, सो डिमेंशन क्या बन गई, इन्फिनिटी। ये सब इंडिपेंडेंट है, इनको आपस में लेंगे, मतलब इफ आई जे मतलब आई इसका जे से लेंगे तो डॉट प्रोडक्ट 0 होगा, अदरवाइज जो है वो ऑब्जेक्शन का कंसेप्ट, हाँ मतलब बहुत सी चीजों का ऑब्जेक्शन का कंसेप्ट फिजिक्स में शुरू, मैंने कहा ना असल मसला पता क्या है, शुरू में आपको चीजों को कंसेप्ट को बहुत इसलिए लेना होता है कि आप चीजों को उस तरह इमेजिन नहीं कर सकते। जैसे मेरा ख्याल है आपने एक दफा वो हमारे को डिस्कशन हुई थी, आपने क्वेश्चन पूछा था कि रिलेटिविटी में ये 4 डायमेंशन माजी में इस तरीके की कोई बातें हुई थी कि ये क्या है 4 डायमेंशन, देखा जाए तो उसका 4 डायमेंशन का कोई मतलब 3D आपकी जो ऑब्जर्वेशन है वो 3D में बेस करती है, वो 4 डायमेंशन को ऑब्जर्व ही नहीं कर सकती। जैसे कि मिसाल के तौर पर आप इस प्लेन में रह रहे हो तो अगर
आप एक इस 3D में रह रहे हो तो एक सफियर को एक सफियर कंसिडर कर सकते हो, लेकिन अगर आप एक बोर्ड पे रह रहे हो या आप 2D स्पेस में हो तो सर्कल के स्पीयर बनाना मुमकिन ही नहीं है, दैट विल बी अ सर्कल। कि अगर उसकी विड्थ ही नहीं है, हाइट ही नहीं है, प्लेन पे आप वो आप इफेक्ट तो शो कर सकते हो बट 3D बन नहीं सकती कोई चीज। साए से या शेडो से आप उसके इफेक्ट को तो रिप्रेजेंट कर सकते हो तो माफी तो, लेकिन बट दैट इज नॉट एग्जिस्ट, दैट विल बी अ सर्कल। ठीक है, प्लेन की फॉर्म में, प्लेन प्लेन इज 2D। ठीक है, और जब आप उसको सिर्फ 1D में ले लोगे तो वो लाइन बन जाएगी। ठीक है, मैं कहता नंबर ऑफ बीट्स बढ़ाते जाओ, मैंने अभी यही बात कही, ये वेव मैकेनिक्स के कोर्स में। अच्छा कुछ, वैसे तो मैं बताऊं, आपने मेरा ख्याल है क्लासिकल मैकेनिक्स में भी ये जो कई चीजें हैं वर्क वाला, ये वहां क्या है वर्क का, आपको अगर आप पूछा जाए तो मेरा लेक्चर, अगर आपको इंटरेस्ट हो तो ठीक है, मैं आपको वो शेयर करूंगा। मैं इस तरह के क्वेश्चन आंसर डालता रहता हूँ। तो मिसाल के तौर पर आपने कभी ये सोचा है कि न्यूटोनियन मैकेनिक्स में ऐसे क्या प्रॉब्लम थे कि आपको हैमिल्टोनियन मैकेनिक्स या लैग्रांजियन फॉर्मूलेज़ की यूज किया? नहीं, वो ये सिंपल क्लासिकल हैमिल्टोनियन मैकेनिक्स है, उसमें भी यही प्रॉब्लम था कि जैसे वर्क है, अगर आपको ग्रेविटेशन, ये खैर बाद में बातें करेंगे, ठीक है, अभी ये कंप्लीट कर। अच्छा, ये आपके पास आ गया, ये क्या है आपके पास? ऑर्थोगोनल कंपोनेंट। ठीक है, तो अच्छा एक और बात, ये हम किसके लिए करें, और देर इज सम कंडीशन टू, चाहे डिमेंशन इंफिनिटी हो, लेंथ मच पिया फाइनाइट क्वांटम के सूत्र। सॉरी नॉट, अब मैं लेंथ ले, अब मैं अपने आप से लेंथ का मतलब अपने आप से ले, ठीक है, लेंथ मस्ट बी, ठीक है, सिमिलरली मैं दोबारा बता, लेंथ कैसे लेते हैं, ये तो डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर्स के दरमियान था ना, अपने आप के साथ डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो लेंथ निकलेगी, लेंथ मस्ट बी फाइनाइट, इन्फिनिटी नहीं होगी, सिंपल इतनी सी बात। अब बाकी फार्मूले में तो दोनों एक ही आ जाएंगे ना, अपने आप से लेंगे तो दोनों कंपोनेंट, ठीक है, एंड दिस इज द कार्ड, डिस्क्रीट ये डिस्क्रीट हिल्बर्ट स्पेस आ गए, ठीक है, और जैसे हमने कहा कि अगर डिमेंशन इंफिनिटी है तो दैट मे बी या कंटिन्यूस, वो कंटिन्यूस भी हो सकती है जैसे कि हमने पीछे बात की, तो ओके so for continuous Hilbert space क्या आ जाएगा आपके पास, psi and phi, no it will not discrete, it must be replaced with the integration and that will be a minus infinity to plus infinity and अच्छा ये जरूरी नहीं है, मैंने यहाँ साई पहले लिखा है, साई पहले भी हो सकता है, वो जैसे ए पहले हो सकता है, बी पहले हो सकता है, मतलब वो हाँ जी उसका कंजुगेट है, ठीक है। अच्छा अब क्या है, यानी ये किसी वेरिएबल का फंक्शन होगा, कंटिन्यूस है तो किसी वेरिएबल का फंक्शन होगा, ठीक है,
and this is also a function of variable and this हाँ जी एंड दैट्स वी विल इंटीग्रेट. अगर सेम नहीं है तो उसको हम रिप्लेस भी कर सकते हैं. जैसे हमने लास्ट टाइम सर्कुलर मोशन के एग्जांपल में लिया कि अगर ठीक है तो उसे हमें अगर टी के साथ से ले रहे हैं तो उसे हमें वी हैव टू कन्वर्ट इन टू दी टी. ठीक है हाँ जी साइंटिस्ट एंड द सेम केस व्हाट इज द कंडीशन अच्छा अल्फा मीन दैट मे बी एनी वेरिएबल दैट मे बी अ एक्स दैट मे बी अ वाई दे मे बी अ टाइम दे मे बी अ एनीथिंग ओके जिस पे भी डिपेंड कर रहा है. अच्छा मैंने दोबारा इसकी वैल्यू नहीं डाली हमें वो पता चल गया. ठीक है सो हो जाएंगे ठीक है ओके वैसे आधा घंटा है आगे ओके अटेंडेंस अभी नहीं लगेगी आपकी. ठीक है सुन तो लो ना मैंने कि अभी क्या बात की है कि रिजल्ट अच्छा होगा तो अटेंड काम पूरा करना है. इन दैट केस इफ रिजल्ट मतलब अगर तुम यू हैव अ ड्रॉप नहीं मैं बात कर रहा हूँ यार नहीं हो गई मैं बात कर रहा हूँ देन मेरे ख्याल अटेंडेंस पूरी करने का तुक नहीं बनता. ठीक है ना मैं ये कह रहा हूँ बात नहीं समझे बैठ चले जाओ फिर 10 मिनट बैठने का फायदा नहीं है. अच्छा ओके सो दिस इज दी वे डेट के आपके पास ये हर्मिशियन कंजुगेट की अच्छा अब हर्मिशियन कंजुगेट जो है अच्छा अब आप पूछ सकते हो कि ये डायमेंशन से क्या मुराद है. अगर बीड एक है और एक्स एक्सिस में मूव कर रहा है तो ये क्या होगा इफ दैट इज मूविंग अलोंग द एक्स एक्सिस वन डायमेंशन. अगर आपके पास नंबर ऑफ मासेस टू है तो 2D और इफ एंड इवन दैट इज मूविंग इन अलोंग द एक्स एक्सिस दे विल बी अ 3D एंड if that is continuous string then that will be dimension will be infinity. Agar number of bead is infinity the number of mode will be infinity that will be a haan kyunki aapke paas jo motion ke law banenge independent wo n banenge theek hai okay acha aage chalte hain. ये डायमेंशन की बार बार पूछ रहे थे ना कि डायमेंशन एन कैसे बनती है अगर 90 एंगल कैसे बनेगा तो ठीक है कि मतलब अगर नंबर ऑफ बीड 1 है तो डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 होगा नंबर ऑफ मोड्स 1 होंगे. ये वेव एंड मैकेनिकल उन्होंने कहा मैं वेव एंड मैकेनिक कोर्स में हमने इतनी डिटेल में नहीं पढ़ा. मैंने कहा फिर अगर 2 है तो मैंने छोटी सी एग्जाम्पल देखी उससे ज्यादा डिटेल में 2 है तो 2 डायमेंशन बनेगी 3 है तो 3 ओके सो ये आपके पास आ गया. अच्छा मैथमेटिक्स में अच्छा एक्सरसाइज कर लो या थ्योरम कर लो प्रूव that
psi and phi dagger is equal to dagger. आप कुछ पूछना चाह रहे हो? अच्छा, वो बाद में बता, इस वक्त लेक्चर के दौरान, ठीक है? तो ये आपके पास आई एंड फाइव आ गया, ओके? प्लीज मैंने अभी यहाँ फिर दोबारा बता देता हूँ, मैंने ये बताया है, ये जो सिंबल है ना जिसे डैगर कहते हो, हर्मिशियन कंजुगेट भी कहते हैं, ठीक है? इसका मतलब ये होता है कि आप कॉम्प्लेक्स कंजुगेट और ट्रांसपोज, ये दो ट्रांसपोज भी ले रहे हैं और कॉम्प्लेक्स कंजुगेट भी ले रहे हैं, ठीक है? जो मर्जी पहले ले ले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं रो बन गया और फिर उसके बाद कम्प्लेक्स, वो फिर उसी तरीके से बन गया। नहीं नहीं कम्प्लेक्स का जो गेट लेने से सिर्फ आपका जो एओटा की पैरिटी है वो चेंज होती है, बाकी कुछ भी नहीं चेंज, सिर्फ ट्रांसपोज लेने से कॉलम रो में और रो कॉलम में चेंज। सो दैट्स व्हाई यू मे चेंज दी ऑर्डर। मैंने मेरे ख्याल में पहले लिखा भी था, बताया भी था कि ऐसे लें या पहले कम्प्लेक्स का जो गेट ले लें या पहले ट्रांसपोज ले लें, they are the same, meaning is the same, कोई इफेक्ट नहीं, ठीक है? कोई मसला तो नहीं है इसमें? ओके, ओके, आप में से कोई ट्राई करेगा प्रूव करने की? ये किसके बराबर है? किसके बराबर है? मैंने वेक्टर ही लिया, उसको कंपोनेंट में नहीं करना, क्या जरूरत भी नहीं, ठीक है? ओके, एक मिनट एक मिनट, ठीक है? सी इज राइट ना, ठीक है? आप ठीक है? ट्रांसपोज का ट्रांसपोज लेंगे, आप ठीक कह रहे थे, ट्रांसपोज का ट्रांसपोज लेंगे तो वो वही आ जाएगा, अब मैं ऐसा लिख सकता हूं, वाई रीजन लिख लेनी है, रीजन आपने हर स्टेप की लास्ट में लिखनी है, ठीक है? इसमें बहुत केयरफुल रहना है, ठीक है? ऐसे लिख सकता हूं, आई मे राइट है, बिकॉज किसी भी का कंप्लेक्स कंजुगेट का कंप्लेक्स कंजुगेट ले, वो दोबारा वही आ जाएगा, ठीक है? कोई मसला तो नहीं है इसमें? अच्छा, कंप्लेक्स का जो गेट से ऑर्डर नहीं चेंज होता, क्योंकि वो रो को कॉलम में या कॉलम को रो में चेंज नहीं करती, ठीक है? उसमें ऑर्डर सेम रहता है, ठीक है? कंप्लेक्स कंजुगेट में ऑर्डर नहीं चेंज होता,
ठीक है, जो हर्मिशियन कंजुगेट है। अब हर्मिशियन कंजुगेट इसका आ गया और साई का क्या आ गया आपके पास? ये आ गया, और हर्मिशियन कंजुगेट क्या ब्रा है और दूसरा क्या है? सादा कैट है। ठीक है, वो भी ठीक है। हाँ ठीक है, वो भी कर सकते हैं, दैट विल बी आल्सो एक्सेप्टेबल। तमाम मेथड जो है, जो भी आसान लगे आप राइट से स्टार्ट कर लो, ठीक है, और लेफ्ट पे आ जाओ या लेफ्ट से स्टार्ट कर लो राइट पे आ जाओ। ये क्लियर हो गया?